हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप सभी को मेरे इस चैनल में स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ फनी साउंड इफेक्ट के बारे में, जो आप लोग बहुत लोग जानते हैं और बहुत लोग नहीं जानते। तो जैसे छोटे क्रिएटर हैं उनके लिए मैं ये साउंड इफेक्ट के बारे में बताने वाला हूँ। तो थोड़ा सा भी वीडियो को स्पिक ना करें, और जो नए हो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और शुरू से अंत तक इस वीडियो को देखें, क्योंकि इस वीडियो में थोड़ा सा भी स्पिक करेंगे तो ये साउंड इफेक्ट के बारे में आप लोग को जानकारी प्राप्त नहीं होगी। तो इस वीडियो में मैं यही करना चाहता हूँ कि शुरू से अंत तक इस वीडियो को ही देखें। तो मैं इस वीडियो में सिंपल तरीके से बताने वाला हूँ फनी साउंड इफेक्ट के बारे में। तो बिना देर किए लेके चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे, और सिंपल तरीके से आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप लोग फनी वीडियो में लॉन्ग या शॉर्ट जैसे जो भी वीडियो बनाते हैं तो आप लोग सिंपल तरीके से इफेक्ट को लगा सकते हैं, जिसमें एक बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग में जितने भी साउंड इफेक्ट चल रहे हैं वो सारे साउंड इफेक्ट की जानकारी देने वाला हूँ। तो बिना इसमें देर किए लेके चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे। जो नए हो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, और बिना देर किए लेके चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे। तो मोबाइल स्क्रीन पे आपको कुछ सारे डिटेल के बारे में बताने वाला हूँ। तो फाइनली आप लोगों को मोबाइल को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको गूगल को ढूंढना है। गूगल जैसे ही गूगल मिले आपको गूगल पे क्लिक करना है। गूगल पे क्लिक करने के बाद कुछ आप लोगों को यहाँ सर्च करने वाला ऑप्शन है, जिसमें देख सकते हैं मेरे पे ऊपर ही आ गया माई स्टोन्स लिखा हुआ है। माई स्टोन्स लिखा हुआ है, इसे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ देर तक सर्च करेंगे, फिर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। फिर देख सकते हैं आपका लिखा हुआ है यहाँ माई स्टोन्स लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। देख सकते हैं गाइस, आप लोगों को कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा जिसमें बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिलेंगे आप लोगों को, जो ट्रेंडिंग में चल रहे हैं, जो आप लॉन्ग और शॉर्ट वीडियो में भी लगा सकते हैं इस साउंड इफेक्ट को। तो फाइनली आप लोगों को सुना के दिखाने वाला हूँ। इसमें आप लोग देखिए इस साउंड इफेक्ट को। आप लोग देख सकते हैं गाइस, इसमें बहुत सारे साउंड इफेक्ट है जो ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। बहुत सारे साउंड इफेक्ट है, जो भी साउंड इफेक्ट आपको चाहिए वो सारे साउंड इफेक्ट इसमें मिल सकते हैं। आप लोग जो भी साउंड इफेक्ट को चाहिए वो सर्च कर सकते हैं, यहाँ से सर्च कर सकते हैं। तो आप लोग को दिखा सकते हैं, देख ही ले रहे हैं गाइस आप लोग कितने सारे इसमें साउंड इफेक्ट है। ये सुनिए गाइस। Oh, brother, this guy stinks! Oh my God, bro. Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. देख सकते हैं गाइस, यहाँ पंच साउंड लिखा हुआ है। देख सकते हैं ये पंच साउंड आपको ये डाउनलोड करना है। तो फाइनली आप लोगों को ये पंच साउंड पे क्लिक करना है। नीचे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो ये कट वाले ऑप्शन को क्लिक करें। क्लिक करने के बाद ये हटा देना है। हटा देने के बाद आप थोड़ा ऊपर करेंगे इसको, तो यहाँ देख सकते हैं सिंपल तरीके से आपको डाउनलोड करने वाला ऑप्शन दे रहा है। इस पर आपको क्लिक करना है सिंपली तरीका से। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ डाउनलोड करने वाला ऑप्शन दे रहा है, ये कैंसिल यहाँ डाउनलोड। तो आप लोगों को फाइनली डाउनलोड पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। देख सकते हैं मेरा डाउनलोड हो गया। अब देख सकते हैं ओपन करने को बोल रहे हैं। तो आप लोग देख सकते हैं, आप जो भी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना चाहते हो तो सिंपल तरीके से आप लोग इस वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं। तो मोबाइल स्क्रीन फाइनली आप लोगों को ये वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी। तो ऐसा ही वीडियो आप लोगों को चाहिए तो मुझे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो पे कोई भी कॉपीराइट नहीं आ सकती, क्योंकि ये गूगल के द्वारा दिया गया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।